आज हम और मेरे दोस्त रंजीत हम लोग जा रहे हैं नामटिंग मंदिर, वो भी पैदल। यहाँ से कम 5-6 किलोमीटर दूर होना चाहिए। और हम लोग टोटली बाई रोड ही जाएंगे, कोई शॉर्टकट नहीं लेंगे क्योंकि सांप उप निकलने का पूरा डर रहता है। तो हम लोग जा रहे हैं। अभी आप रास्ता देख सकते हैं और यहाँ पे कितना हरियाली है और आसमान भी आज पूरा साफ सुथरा है। तो पानी का कोई बोल नहीं सकते, पढ़ भी सकता है नहीं भी पढ़ सकता है। कहीं सुबह मौसम थोड़ा ठंडा था, अभी थोड़ा घाम निकल गया। अब बाद में नहीं बोल पाऊंगा, देखते हैं आगे जाके क्या होता है। हम लोग अभी थोड़ा सीट पे बैठे हुए हैं, तो आप देख सकते कितना अच्छा हवा आ रहा है। हमारा अपना दोस्त बैठे हुए हैं और बहुत ही अच्छा सुंदर हवा है। थोड़ा देर रेस्ट करेंगे, उसके बाद फिर हम लोग आगे अपनी मंजिल की तरफ बढ़ेंगे। धन्यवाद। इतना धूप है, हम लोग छाता भी लेके छतरी भी लेके चला देंगे। 2 रास्ता आया है और हम लोग जाना ऊपर। अब रास्ता देख सकते हैं कितना रास्ता खराब है, फिर भी पैदल समझते हैं क्या प्रॉब्लम।